चलो स्वागत है आप सभी का हमारे इस यूट्यूब चैनल पर। होगा आज की इस वीडियो में आपको जो अपना 4440 देख लीजिए, ये जो 4440 बोर्ड होता है इसकी एक बहुत ही बड़ी प्रॉब्लम आज दोस्तों सॉल्व करके दिखाएंगे। ठीक है, इसमें क्या हो रहा है कि एक स्पीकर जो अपना है वो बज रहा है और जो दूसरा है उसमें हल्की हल्की आवाज़ आ रही है। तो बहुत मेरे भाई लोग होते हैं जो सोचते हैं कि एक तरफ से आवाज़ आ रही है, दूसरी तरफ से आवाज़ आ रही है तो बहुत धीमे धीमे आ रही है, शायद इसका मतलब ये है कि हमारी आईसी जो है वो फूक चुकी है। तो वो तुरंत अपने एम्पलीफायर को जो 4440 का है देख लीजिए, ठीक है, उसको तुरंत ले जाते हैं अपने किसी दुकान पे ले जाते हैं और कहते हैं देख लीजिए भैया इसमें शायद आईसी ख़राब है। तो वो उनसे जो दुकानदार है वो अच्छे खासे पैसे उनसे ले लेता है। ठीक है, तो आज मैं आपको ये बताऊंगा कि आप घर पे कैसे अपने 4440 जो बोर्ड है या फिर एम्पलीफायर उसको कैसे, अगर एक तरफ से आवाज़ नहीं आ रही है, मतलब कम कम थोड़ी थोड़ी आ रही तो कैसे इसको बना सकते हैं। ठीक है, तो आप देख लीजिए ये अपने स्पीकर के तार जो अपने लगे हुए हैं, ये यहाँ से आया हुआ है और ये अंदर लगा हुआ है। ठीक है, सारे अपने कनेक्शंस हो चुके हैं। तो ये देखिए अपना एम्पलीफायर बोर्ड है और इसका जो 3.5 mm जैक है वो यहाँ से मैंने निकाला हुआ है। तो चलिए इसके प्लग को हम लगाते हैं। तो एक मिनट, ये देखिए ये आपको थोड़ी ये साउंड इसमें से आ रही है फ्रेंड्स, इसमें देखिए इसमें से नहीं आ रही है। ठीक है, और एक और चीज़ मैं आपको दिखा देता हूँ, जैसे कि अभी आप देखिएगा बहुत हल्का हल्का दोस्तों वो बज रहा है। तो चलिए आपको पहले हम इसको मोबाइल में लगा लेते हैं। ठीक है, अभी देखिए एक स्पीकर के तार हमने देख लीजिए हटा के रखे हैं, इस वाले के लगे हुए हैं जो नहीं बज रहा है। तो उसको भी चलाते हैं, देखिए कोई साउंड आपको नहीं सुनाई दे रही है। ठीक है, अब इस चलिए अपने गाने को कर लेते हैं प्ले। देखिए ये वाला स्पीकर जो अपना हटा हुआ है, ये वाला अपना जो है लगा हुआ है। ठीक है, तो चलिए अपने देख लीजिए ये एक साइड से इसका तार हटा हुआ है। तो चलिए अपने गाने को प्ले करते हैं। तो ये मैंने कर दिया चालू, तो आपको कोई आवाज़ सुनाई नहीं दे रही। देखिए मैंने मोबाइल का जो वॉल्यूम है वो आधा पे करके रखा है, इस पे सुनाई नहीं दे रहा है। अभी देखिए जैसे मैं इसके तार को लगाऊंगा तुरंत इसमें आवाज़ आ जाएगी, देखिएगा अभी देखिए। ठीक है, ये साउंड कर रहा है। तो ये अपना स्पीकर जो है अपना ये वाला सही है। अब इसकी प्रॉब्लम बताते हैं, प्रॉब्लम अपनी आती कहाँ पर है। बोर्ड को आप अपने बोर्ड को ऐसे ले लीजिए, उसके बाद इसको पलटा लीजिए। उसके बाद यहाँ देखिए कोई तार तो नहीं टूटा हुआ है, पहले आप ये देख लीजिए। ठीक है, यही दिक्कत ज़्यादातर आती है फ्रेंड्स कि अपना तार कोई टूटा होता है और अपने जैसे इस पर देखिए आईसी पे जब उंगली रखेंगे तब वो भनभनाती है, नहीं भनभना रही कोई बात नहीं। उसके बाद यहाँ जो वॉल्यूम का इनपुट होता है यहाँ से अगर आप देखिए मेरे ये तार टूटा हुआ है दोस्तों, इसको मैंने तोड़ा नहीं है, सच बता रहा हूँ, ये टूटा हुआ है और मैंने सोचा आईसी ख़राब हो चुकी है। तो मैं जब यहाँ पे आया और इसको जब मैं छू के देखा तो अब देखिए ये स्पीकर भी चल रहा है। ठीक है, अब इसको हम चालू करते हैं फिर से, उसके बाद मैं आपको दिखाता हूँ। तो फ्रेंड्स ये देखिए अपने जो स्पीकर अपने लगे हुए हैं, अब देखिए थोड़ा सा तार मैंने इसको तार थोड़ा छील लिया है, देख लीजिए ये जो अपना ये तार है ये थोड़ा छील लिया है, वो पकड़ नहीं रहा था। अब चलिए फिर से इसको ऑन करते हैं, देखिए अब ये चल रहा है। अब देखिए इस तार को जैसे लगाऊंगा दूसरा चलने लगेगा, देखिए ठीक है, दोनों चलना है। तो देखिए इस तार को जैसे हटाऊंगा इधर से आवाज़ आ रही है, दूसरा जैसे। ठीक है फ्रेंड्स, अब ये देखिए मैंने तार जो इसके थे निकले हुए थे, ये देखिए ये सोल्ड मैंने कर लिए हैं, देखिए परछाई आ रही, देखिए सोल्ड कर लिए हैं। ठीक है, ये पीला वाला था, पीला वाला अपना टूटा हुआ था। अब चलिए अपने तार को लगा लेते हैं। ये देखिए लगा दिया है, इसमें कनेक्शन आ चुका है। अब चलिए इसको देखिए पहले प्ले करते हैं ऐसे, देखिए ये देखिए। ठीक है, और इसको करते हैं प्ले। देखिए ये भी चल रहा है।
तो देखिए फ्रेंड्स, ये जो अपनी जो प्रॉब्लम थी सॉल्व हो चुकी है। अगर आपको भी ऐसी कोई प्रॉब्लम हो तो आप अपने पहले एम्पलीफायर को खोलिए और अपने बोर्ड को पहले देखिए कि कोई तार आर तो नहीं टूटा है, क्योंकि कभी कभी ऐसा होता है कि मान लीजिए कोई तार थोड़ा मोड़ा मुड़ जाता है तो उसकी वजह से थोड़ा सा बचा होता है, और जो थोड़ा सा बचा होता है वो थोड़ी देर बाद टूट ही जाता है। तो उसकी वजह से हमारा जो एम्पलीफायर हम सोचते हैं कि ख़राब हो चुका है। नहीं, ऐसा नहीं होता है कि कोई तार और छोटे मोटे टूट जाते हैं। और देखिए हमारे तार भी टूटा था और मैंने इसको बना दिया है और अपना देखिए स्पीकर जो अपने चलने लगे। तो इतना था इस वीडियो में। अगर वीडियो आपको अच्छी लगी, वीडियो को लाइक करिएगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा ऐसे ही वीडियो और देखने के लिए। तो चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में। तो फिर के लिए नमस्कार एंड बाय बाय।